नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube चैनल सीसीटीवी लॉक वाला, जो कि जाना जाता है ट्रस्टवर्दी सर्विस एंड रेस्पॉन्स के लिए। आज मैं आपके सामने दो डोर लॉक लेके आया हूं, एक हॉकविजन कंपनी का और एक अपना एल्बा कंपनी का। इन दोनों में हम डिफरेंसेस जानेंगे, क्या डिफरेंस है दोनों में, किस में कितने कीज़ हैं, दोनों किस तरह से दिखते हैं, किस तरह से वर्क करते हैं, क्या फिटिंग की सेटिंग है इसमें, किस तरह से हमें इंस्टॉल करना होगा, यह सब जानेंगे इस वीडियो में आज हम। सबसे पहले मैं एल्बा कंपनी के डोर लॉक को ओपन करता हूँ। ओपनिंग द बॉक्स। ये साइड की लैच है, ये हमारा डोर लॉक है एल्बा कंपनी का, जो कि रोलर वाला लॉक है। ये इसका सिलेंडर विथ 6 कीज़, 6 चाबियाँ इसमें ब्रास की कंप्यूटराइज। और ये इसका आउटसाइड सिलेंडर की कैप प्लस पत्ती प्लस स्क्रूज वगैरह। वही मैं हॉकविजन कंपनी का डोर लॉक ओपन करता हूँ। ये इसका फिटिंग मैनुअल है। ये सिलेंडर है इसका, जिसे 5 चाबियाँ हैं ब्रास में कंप्यूटराइज। ये इसके स्क्रूज में डायरेक्ट कसे हुए हैं सिलेंडर के अंदर। एल्बा में अलग से दे रखे हैं, आप देख सकते हैं। इसमें ये कसे हुए हैं स्क्रू सिलेंडर वाले, और इसमें अलग से हैं। ये आउटसाइड की सिलेंडर की कैप और ये पत्ती वगैरह थोड़ा स्क्रू। ये साइड की लैच है और ये हमारा डोर लॉक है हॉकविजन कंपनी का, जो कि रोलर वाला है। ये देख सकते हैं आप। अब मैं एल्बा कंपनी के लॉक को दिखाता हूँ आपको। एल्बा में क्या फीचर्स हैं, कैसे दिख रहा है ये एल्बा कंपनी का डोर लॉक है। ये पुश बटन है, इन साइड से पुश बटन है। ये साइड की लैच है और ये रोलर है इसका। ये साइड की लैच और रोलर, ये क्रोम कोटेड है। ये ब्रास में होता, बट ये क्रोम कोटेड में है, काला नहीं पड़ेगा आपका। ये बैक साइड इसमें कट दिया हुआ है, जिससे अपनी इंस्टॉलेशन जो ईजी हो जाएगी किसी भी गेट पे। वही हम हॉकविजन का डोर लॉक लेंगे। ऐसे में इनसाइड से पुश बटन दिया हुआ है, यहाँ पे ब्रांड नेम लिखा हुआ है। ये जो लैच है ये और इसका रोलर है, ये दोनों ब्रास में है। इसमें एल्बा में आपको क्रोम कोटेड है, जिससे काला नहीं पड़ेगा। ये अपना ब्रास में है तो काला पड़ जाएगा कल को आपका ये। अब दोनों की देखिए, दोनों कितने सिमिलर हैं आपस में। और इसके बैक साइड देखते हैं। पहले साइड से देखिए आप, दोनों के रोलर, दोनों के लैच, एक ब्रास में एक क्रोम कोटेड ब्रास में। ये दोनों में कट दिया हुआ है ताकि गेट पे, किसी भी गेट पे कैसे भी हमको एडजस्ट कर पाए इजीली। ये कट इसी वजह से दिया हुआ कि किसी भी गेट पे हम कैसे एडजस्ट कर सकते हैं, इजी हो जाता है हमारे लिए इंस्टॉलेशन करना। ये बैक साइड, ये फ्रंट साइड। अब इसकी लैच पे आते हैं। ये हॉकविजन कंपनी की लैच है और ये एल्बा कंपनी की लैच है। अब देखिए, ये लेफ्ट वाली अपना हॉकविजन, राइट वाली एल्बा कंपनी की। अब दोनों के सिलेंडर पे आते हैं। ये हॉकविजन का सिलेंडर है अपना, इसमें 5 कीज़ है कंप्यूटराइज, जो प्लास्टिक कैप दे रखी है पकड़ने के लिए। वैसे ब्रास में कीज़ हैं ये इसके स्क्रूज हैं। वहीं हम एल्बा में बात करें, एल्बा में देखिए आप, विदाउट प्लास्टिक है ये, ब्रास में कीज़ है कंप्यूटराइज। ये 6 कीज़ हैं एल्बा कंपनी में और हॉकविजन में 5 कीज़ है, आप देख सकते हैं। दोनों की फिटिंग एक्सेसरीज जो है ये देखिए आप, दोनों में कैप है, दोनों में नट बोल्ट है, दोनों में पत्ती है। सिलेंडर की जो स्क्रूज है एल्बा में अलग से दे रखे हैं और हॉकविजन में लगा रखे हैं साथ साथ ही, ये देख सकते हैं आप। अब मैं दोनों लॉक्स के ढक्कन खोल के आपको दिखाता हूँ अंदर से कैसा है, इसमें क्या क्या है अंदर। इसमें कॉइल दोनों की कैसी है, दिखने में कैसा है, अंदर से जो पार्ट्स हैं वो कैसे हैं। मैं ओपन कर रहा हूँ इसको। अब ये साइड में 2 स्क्रूज दे रखे हैं, इसको ओपन करेंगे आप। स्क्रूज ओपन कर रहा हूँ मैं। ओपन कर दिया मैंने। ये आपके एल्बा कंपनी का डोर लॉक, ये कॉइल है हमारी और ये अंदर से ऐसा है, आप देख सकते हैं।
वही अब मैं हॉक विजन के डोर लॉक ओपन करता हूँ। इसमें देखिए आप, ये अंदर से कैसा सेम है या अलग है। ये एक स्क्रू खोला मैंने, दूसरा स्क्रू भी ओपन कर रहा हूँ। अब इसको ओपन कर ढक्कन हटाया मैंने। ये आप देख सकते हैं दोनों अंदर से कैसे दिख रहे हैं, दोनों में कितनी सिमिलैरिटीज हैं। ये हॉक विजन का डोर लॉक है। ये देखिए एल्बा कंपनी और हॉक विजन कंपनी का डोर लॉक अंदर से किस तरह से दिखता है, आप देख सकते हैं। लेफ्ट वाला हॉक विजन, राइट वाला एल्बा कंपनी का, दोनों में सेम कट है, आपने देखा जैसे पहले। दोनों अंदर सेम ही है, जो पार्ट्स लगे हैं और कंपोनेंट ऑल सेम है इसमें। ये जो कॉयल होती है हमेशा कॉपर में नहीं आती है, ये एल्यूमिनियम में होती है और ये कोटेड होती है कॉपर से। कॉपर कोटेड कॉयल होती है ये एल्यूमिनियम में। ये देख सकते हैं आप स्प्रिंग। कुछ भी जानना हो, कुछ भी समझना हो इस डोर लॉक को लेके, किसी भी डोर लॉक को लेके आज आप हमें कमेंट्स में बॉक्स में लिख के भेज सकते हैं। उसका रिप्लाई जल्द से जल्द करेंगे हम आपको। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं इस वीडियो को, ताकि लोगों को नॉलेज मिले इस चीज़ की कि लॉक किस तरह से, क्या ऑपरेटिंग सिस्टम होता है इसमें, किस तरह से वर्क करते हैं, क्या फिटिंग वगैरह है इसकी। दिल्ली एनसीआर पूरा कवर करते हैं वैसे हम। कोई भी क्वेरी हो, कोई भी समझना हो, कुछ पूछना हो, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के भेज सकते हैं आप। नेक्स्ट वीडियो में मैं लाया हूँ आपके लिए लिंक प्लस कंपनी का डोर लॉक, जो कि कंपैरिजन करेंगे एल्बा से, हॉक विजन से और ये लिंक प्लस से।